Hello, my dear disciples. Hope you all are healthy and fit at your home. Myself, Garima Sharma, your English teacher, in front of you, bringing the video on a beautiful topic that is a poem from your English Alive book, and the name of the poem is Paper Boards. So, my dear students, as you have already made different types of boards, different varieties and different shapes of boards, and you just you have spent your time playing with such type of paper boards during rainy seasons, though if I also did the same in my childhood. So I hope you are enjoying making such type of paper boards. Still, you, as you all are still child, you are still children, so still you are making different kinds of boards, and you are just allowing them sail in the water. So this is the poem, as you have come to know, as the title is, that is paper boards. So by the title, I hope you all have aware what we are gonna study in this poem. So the once again I'm just telling you the poem name. दिस इज पेपर बोर्ड्स, दैट मीन्स डिफरेंट टाइप्स पेपर की जो बोर्ड्स आपने बनाई होंगी और स्टिल यू आर मेकिंग, आप अब भी बना रहे हैं. सो सम हाउ आई होप यू हैव क्रिएटेड योर इमेजिनेशन दैट व्हाट योर टीचर इज गोइंग टू डिस्क्राइब राइट नाउ. सो लेट्स स्टार्ट इट. The video, here's few slides I have prepared for you based on poem number 10, that is Papers Board. So you can say the unit 10 also, and the name of the poem is Paper Boards from your English Alive book. Okay, so let's start here. That few interesting slides, interesting pictures I have inserted here to make this presentation, to make this video interesting. So let's start the poem explanation word to word. Day by day I float my paper. And one more thing that I forgot to tell you. This beautiful poem has been penned down by a famous Indian poet, and the name of the poet is Rabindranath Tagore, who got Nobel Prize in the year of 1913 for his famous book Geetanjali. So dear students, you must read, you must know, you must search about this famous personality in the field of poetry. So let's start the poem explanation. Day by day I float my paper boards. So these are the lines, this is the poem, you can say. Here these lines have been said by the poet, and who is the poet here? रविंद्रनाथ टैगोर. तो वो आपसे क्या कह रहे हैं? वो एक ब्यूटीफुल इमेजिनेशन आप इमेजिन कर सकते हैं कि जब वो फीलिंग को आप फील कर सकते हैं जब आप पेपर बोट बनाते हैं, जब बारिश आती है. एज टुडे वाज द रेनी डे, आई होप यू हैव मेड different paper boards if your parents allowed you. ओके, सो डे बाय डे आई फ्लोट माई पेपर बोट्स वन बाय वन, यानी कि डेली मैं एक एक करके पेपर बोट को क्या कराता हूँ? फ्लोट कराता हूँ, उनको तैराता हूँ पानी में. डाउन द रनिंग स्ट्रीम्स, रनिंग स्ट्रीम यानी कि बहता हुआ जो पानी है, बहता हुआ झरना, यू कैन से बहता हुआ जो रिवर है, या कहीं भी जो स्ट्रीम्स क्या होता है, जो झरना है या वाटर बॉडी जो होती है, तो वहाँ पे मैं अपनी बोट को क्या कराता हूँ? फ्लोट कराता हूँ. इन बिग ब्लैक लेटर्स आई राइट माई नेम ऑन देम, और मैं क्या करता हूँ? उन छोटे छोटे बोर्ड्स के ऊपर अपना नाम लिख देता हूँ ब्लैक कलर से, ब्लैक पेन से. एंड द नेम ऑफ द विलेज वेयर आई लिव, और साथ में अपने गांव का नाम भी लिखता हूँ जहाँ पे मैं रहता हूँ. तो ये जो बातें हैं, ये पोइट बोल रहा है. व्हेन ही वॉज अ चाइल्ड, ही इज जस्ट शेयरिंग हिज चाइल्डहुड मेमोरीज विद यू एंड एज वेल एज मी, और यू कैन से विद ऑल ऑफ अस. हम सभी के साथ वो अपनी मेमोरीज को
अपनी चाइल्डहुड मेमोरीज को क्या कर रहा है, पोइट शेयर कर रहा है. आई होप दैट समवन in some strange land will. Why he is writing his name with the black pen and why he is writing his village name on the boards, on those boards? Because I hope उसको लगता है, वो सोचता है that someone in some strange land, कि कोई तो होगा strange land, अजनबी जगह पे, वो क्या करेगा, will find them, उसकी boards को, वो पर्सन जो किसी दूसरी जगह पे रह रहा है वो उनको ढूंढ लेगा और एंड नो हु आई एम, और मेरे बारे में जान जाएगा कि ये बोट्स मैंने बनाई हैं और मेरे गांव के बारे में जान जाएगा. आई लोड माई बोट्स, लिटिल बोट्स विद शियरली फ्लावर फ्रॉम आर गार्डन. आई लोड यानी मैं उसके ऊपर सामान लाद दूंगा. वो सामान क्या होगा, लिटिल बोट्स, अपनी छोटी बोट्स के ऊपर क्या सामान रख दूंगा, विथ शियरली फ्लावर. बेटा ये जो फ्लावर्स होते हैं, दीज आर द फ्लावर दैट यू कैन this can be found in the area of West Bengal. वहाँ पे white color के होते हैं with you can say orange stem. So here the word meaning in your chapter, you can find the meaning also. White flower with orange stem you can say, and small in shape, जो कि मॉर्निंग के टाइम में ब्लूम यानी कि खिलते हैं. द नेम ऑफ द फ्लावर्स आर शिली. तो उनसे मैं क्या करूँगा, अपनी बोट्स को लोड कर दूंगा, अपनी बोट्स के ऊपर उनको रख दूंगा. हेयर आई ट्राई to create some imagination with the help of the paper boards. I hope you can see these paper boards. ओके, सो शिवली फ्लावर जो कि उसके गार्डन में उग रहे हैं, मैं बोट्स के ऊपर रख दूंगा. ठीक है. होप दैट दीज ब्लूम्स ऑफ द डॉन विल बी डॉन. उषा काल, सुबह के समय जो ये जो ब्लूम्स मतलब कि खिलते हैं, ये जो फूल हैं जो सुबह के समय, सुबह के मॉर्निंग के टाइम में खिलते हैं, ये क्या होंगे, विल बी कैरिड सेफली टू लैंड इन द नाइट. ये उस जगह पे ले जाए जाएंगे नाइट में, यानी कि जहाँ मैं चाहता हूँ. किस जगह पे, लेट्स सी. आई लॉन्च माई पेपर बोट्स एंड लुक अप इनटू द स्काई एंड सी. मैं लॉन्च मतलब उनको, लॉन्च मैंने क्या था, जब आप किसी काम को स्टार्ट करते हैं तो लॉन्च, जब वो अपनी यहाँ पे वी आर जस्ट टॉकिंग अबाउट द बोट्स, तो बोट्स को जब वो पानी में क्या करता है, उसको फ्लोट कराता है अपनी बोट्स को. तो जब मैं उनको पानी में फ्लोट कराऊंगा एंड लुक अप इनटू द स्काई, और आसमान की तरफ देखूंगा, बिकॉज हेयर पॉइंट इज थिंकिंग कि उसकी जो बोट्स हैं वो बह के दूर आसमान में, मतलब इतनी दूर चली जाएंगी, उसे ऐसा लग रहा है कि ऊपर आसमान तक वो क्या कर सकती हैं, जहाँ से वो जो झरना है वो बह रहा है, बहुत ऊंचाई तक वो जा सकती हैं पानी की लहरों के साथ. द लिटिल क्लाउड सिटिंग देयर वाइट बल्जिंग सेल्स. और जो छोटे छोटे क्लाउड्स हैं, जब मेरी बोट्स चलती चलती पानी के साथ बहती बहती आसमान की तरफ चली जाएंगी. हेयर दिस इज द इमेजिनेशन डियर स्टूडेंट्स. ये आप भी जानते हैं कि इमेजिनेशन है. पोइट्री क्या होता है, जब हम पोम को बहुत ब्यूटीफाई, उसको बहुत सुंदर बना देते हैं. सो दिस इज द पोइट्री. अब ऐसा तो नहीं है कि कोई भी बोट्स, कोई भी चीज़ आसमान तक ऐसे चलते चलते चली जाएगी. सो हेयर दिस इज द देयर द पोइट हैज़ यूज इमेजिनेशन, कि जो उसकी जो लिटिल बोट्स हैं वो पानी के साथ, झरने के साथ बहती बहती, जहाँ से मतलब झरना आ रहा है उधर की तरफ दूर जाती हुई वो कहाँ चली जाएंगी, आसमान में चली जाएंगी. और उसमें जो लिटिल क्लाउड्स है वो उसके अंदर बैठ जाएंगे. देयर वाइट बल्जिंग सेल्स. वाइट बल्जिंग सेल्स, बल्जिंग होता है बल्गी, उभरा हुआ जो कोई एरिया होता है उसको हम बल्जिंग बोलते हैं, और उसमें वो तैरेंगी. ठीक है. रिमेनिंग, कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. The remaining poem here. I know not what playmate of mine in the sky. मैं जानता हूँ कि मेरा कोई भी playmate, कोई भी साथी स्काई में नहीं है, लेकिन sends them down, कोई भी उन्हें नीचे नहीं भेजेगा. यानी कि जो मोस्टली फ्रेंड्स होते हैं क्या करते हैं कि मेरी नाव आगे जाएगी, वो उसको हिट करके अपने यानी कि दूसरों की नाव को क्या करते हैं, गिरा देते हैं, और आपकी जो अपनी जो नाव है उसको आगे बढ़ा देते हैं. सो द एयर टू रेस विद माई बोस्ट. तो जो एयर है विद माई बोट, यहाँ पे बोट्स आएगा बेटा. ओके, सो हियर इज अ टाइपिंग मिस्टेक. तो जो मेरी एयर ऑफ रेस, यानी कि जो रेस लग रही है मेरी बोट्स के साथ, वो पूरी हो जाएगी. यानी कि वहाँ आसमान तक जो जाएगी, ये बेटा बोट्स है. ठीक है, इसकी स्पेलिंग आप सही कर लीजिएगा, BOATS. ठीक है, यहाँ पर मिस्टेक हो गई है. व्हेन नाइट कम्स आई बरी माई फेस. और जब रात आती है या रात आएगी तो मैं क्या करूँगा, आई बरी माने ऐसे में अपने फेस को दबा लूँगा. माई फेस इन, किस तरीके से, माई आर्म्स एंड ड्रीम्स. और मैं अपने हाथों में इसे दबा लूँगा अपने आप को. इसका मतलब क्या है, मैं सो जाऊँगा. एंड
ड्रीम, और सपना देखूंगा क्या, कि दैट माई पेपर बोट्स फ्लोट ऑन अंडर द मिडनाइट स्टार, की जो मेरी पेपर बोट है वो मिडनाइट स्टार्स के बीच में कहीं बह रही होगी, कहीं तैर रही होगी। द फेरीज ऑफ स्लीप, यानी कि जो रात को सुलाने वाली जो परियां हैं, आर सेलिंग इन द, वो उनमें सवारी कर रही होंगी, सेलिंग मतलब सवारी कर रही होंगी। एंड द लेडिंग इन देयर बास्केट्स फुल ऑफ ड्रीम्स, लेडिंग मतलब क्या है, एंड द लेडिंग इन देयर बास्केट्स फुल ऑफ ड्रीम, यानी कि अपने बास्केट्स को, यानी कि जो उनकी जो बास्केट्स हैं वो सपनों से भरी हुई है, यानी कि जो उनकी बास्केट्स हैं सपनों से भरी हुई है, उनके ऊपर मेरी नाव में वो बैठी होंगी सारी फेरीज, और अपनी बास्केट लिए हुए, जिन उनकी बास्केट्स में बहुत सारे ढेर सारे सपने हैं। ठीक है, सो कम टू द नेक्स्ट स्लाइड डियर स्टूडेंट्स, दिस इज द पिक्चर ऑफ फेमस poet Rabindranath Tagore. I hope you must have read about him. If you didn't read about him, just go through the net and collect the information about him. Here I mentioned the theme, summary and vocab related to the poem. Okay, so see, what did you get? आपने क्या सीखा यहाँ पे, कि हमारा चाइल्डहुड, आर चाइल्डहुड कनेक्ट्स अनफॉरगेटेबल मेमोरीज, हमारा चाइल्डहुड स्टिल यू आर ऑल्सो इन योर चाइल्डहुड, आपका भी चाइल्डहुड बहुत सारी अनफॉरगेटेबल स्टोरीज हैं, मेमोरीज हैं जो अभी भी जुड़े हुए हैं आप उनसे। हियर द पॉइंट, हम कितने ही बड़े हो जाएं लेकिन अपनी चाइल्डहुड की मेमोरीज को कभी नहीं भूलते हैं। Here the poet wants to describe a child's desire. यहाँ पे poet कौन है, poet रविन्द्रनाथ टैगोर, वो क्या कोशिश कर रहे हैं, बच्चे की डिज़ायर को कोशिश कर रहे हैं दिखाने की, that are connected in the form of paper board, जो कि किससे कनेक्ट है, पेपर बोर्ड से कनेक्टेड है। The child has a beautiful imagination that carries him beyond the earth. जो बच्चा है यहाँ पे, जो खुद कौन है, पॉइंट कौन है यहाँ पे, रविन्द्रनाथ टैगोर, वो एक अपने आप के एक बचपन की इमेज क्रिएट कर रहे हैं, कि जो चाइल्ड है वो अपनी इमेजिनेशन को बियॉन्ड द अर्थ से भी दूर ले गया, तभी तो वो आसमान में ले गया है। ठीक है, हियर पॉइंट ट्राइज टू क्रिएट इमेजिनेशन इन आवर माइंड, यहाँ पे पॉइंट क्या कर रहा है, इमेजिनेशन को अपने दिमाग में, हमारे माइंड में, यानी जो उसने सोचा वो हमें भी सोचने पे मजबूर कर रहा है, कि हम बचपन में, यानी कि जस्ट लाइक व्हेन आई वाज चाइल्ड, तो मैं क्या सोचती थी, नाउ यू आर चिल्ड्रन, व्हाट यू थिंक राइट नाउ। तो इस टाइप की जो वो इस पोम के जरिए वो क्या सोच रहे हैं, आपके अंदर इमेजिनेशन, आपके और हमारे अंदर इमेजिनेशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, इन आवर माइंड्स टू, हमारे माइंड्स में भी, बाय फ्लैशिंग बैक आवर चाइल्डहुड, इन आवर चाइल्डहुड, हमारे चाइल्डहुड को जो होता है ना फ्लैश बैक में ले जा रहे हैं, तो आपकी कितनी सारी मेमोरीज अब भी होंगी जो आपकी जुड़ी हुई हैं आपके बचपन से। ठीक है, स्टिल यू आर एंजॉइंग योर चाइल्डहुड, लेकिन कुछ चीज़ें जो आप ऑलरेडी यू हैव एंजॉयड, जो आप एंजॉय कर चुके हैं, वो आपको अब भी याद होंगी। ठीक है, there are some word meanings that already have been mentioned in your book, so you can go through via your book or via these slides. Running stream, moving means flowing, बहता हुआ पानी, river you can say. Surely, as I already described, white flowers with orange stems blossom in autumn, जो बसंत काल में, autumn यहाँ पे बेटा है पतझड़ में जो खिलते हैं। ठीक है, स्प्रिंग होता है बसंत, ऑटम होता है पतझड़, इन वेस्ट बंगाल के फेमस फ्लावर हैं ये, फ्लावर्स हैं। लॉन्च मतलब कि पुट, उसको स्टार्ट करना, यहाँ पे बोट के लिए है, लेकिन वैसे लॉन्च का मतलब है टू स्टार्ट। बल्जिंग, राउंड शेप एट आउटसाइड, राउंड भी हो सकते हैं किसी भी शेप में, बाहर की तरफ जो बाहर होता है, तो स्पेशली वो मेजरली राउंड शेप में ही होता है। लीडिंग गुड लोड्स ऑन शिप, गुड्स इट्स नॉट गुड, इट्स गुड्स मीन्स सामान, आपने देखा होगा ट्रक वगैरह के पीछे कैरियर, गुड्स कैरियर ऐसे लिखा रहता है, सामान ले जाने वाला। लोडेड ऑन शिप, ठीक है, तो यहाँ पे ये था आपके लिए। कम टू द नेक्स्ट स्लाइड, देखते हैं इसमें क्या है नेक्स्ट स्लाइड में। Dear students, I have prepared some questions for you, as I think in your book, question number C. So in the starting, true, false and MCQs questions that you can do on the basis of the explanation. These are the brief question answers that I have prepared for you, dear students. So just start, let's study and let's read them. First question is, what does the poet write on his paper boards? I hope now you
गॉट द आंसर कि जो पोइट है पेपर बोर्ड पे क्या लिखता है, व्हाई डज ही डू सो, और वो ऐसा क्यों करता है। इज देयर एनीवन हु कैन रिप्लाई माय क्वेश्चन कि पोइट क्यों पेपर बोर्ड पे, मतलब पेपर बोर्ड पे क्या लिखते हैं और क्यों लिखते हैं, ठीक है। सो द आंसर इज द पोइट राइट्स हिज नेम एंड हिज विलेज नेम with black letters as he thinks that someone in some other place will surely be finding his boats and knowing about him। यानी कि white वो क्या करते हैं, अपने द पोइट राइट हिज नेम एंड हिज विलेज, अपना और विलेज का नाम लिखते हैं ब्लैक लेटर से, क्योंकि उनको लगता है कि कोई ना कोई ज़रूर दूसरी जगह में उनकी बोट्स को ढूंढ लेगा और उनके बारे में जान पाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड, व्हाई डज द पोइट पुट फ्लावर्स इन द पेपर बोट्स, वो पेपर बोट्स में फ्लावर्स क्यों रखते हैं। व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ टेकिंग फ्लावर्स फ्रॉम हिज ओन गार्डन, और इस लाइन का क्या मतलब है कि वो अपने गार्डन से चुन के फूलों को रख रहे हैं। इज देयर एनीवन हु कैन गिव मी द रिप्लाई। I'm just giving you half minute to learn to think over it कि क्यों पोइट क्या करता है, वो फ्लावर्स को तोड़ के बोट्स के ऊपर रख देता है, और क्या सिग्निफिकेंस यानी क्या इम्पोर्टेंस है, क्या उसकी वैल्यू है कि वो ऐसा करता है, और स्पेशली अपने गार्डन के फ्लावर्स को तोड़ के बोट्स में रख देता है। So the answer is, dear student, because he believes that these flowers will be carried. Because he believes that these flowers will be carried safely to the sky and little clouds will be sitting over them। क्योंकि उसको यकीन है, किसको, पोइट को, दैट दीज फ्लावर्स विल बी कैरिड सेफली, ये जो फूल है इनको प्यार से ले जाया जाएगा आसमान में, और जिनको फेरीज जो है क्या करेंगी, इनकी स्मेल को एंजॉय करेंगी और उनको एड्रेस का पता चल जाएगा कि ये फ्लावर्स कहाँ से आए हैं। तो पोइट चाहता है कि वो अपने बारे में बता दे। एंड लिटिल क्लाउड्स विल बी सिटिंग ओवर देम, और जो छोटे छोटे बादल हैं, क्लाउड्स हैं, वो उनके ऊपर बैठ जाएंगे। और जो फ्लावर्स हैं, पुटिंग फ्लावर्स फ्रॉम हिज ओन गार्डन इंडिकेट्स हिज नेटिव लैंड। नेटिव मतलब उसका अपना, ओन लैंड यानी कि अपने गार्डन के फ्लावर्स रखने का मतलब है वो चाहता है कि ऊपर जो फेरीज हैं और जो क्लाउड्स हैं वो मेरे बारे में और मेरे गाँव के बारे में जान जाए कि ये कहाँ से आए हैं। क्वेश्चन थर्ड इज, व्हाट हैव द क्लाउड्स बीन कंपेयर टू द पोम टू इन द पोम। तो जो क्लाउड्स हैं उनका कंपैरिजन किसके साथ किया गया है पोम में। इज देयर एनीवन हु कैन टेल मी, बताएगा कोई आप में से कि जो पोम में जो क्लाउड्स हैं, क्लाउड्स का कंपैरिजन किसके साथ किया गया है। चलिए देखते हैं। द क्लाउड्स इन द पोम हैव बीन कंपेयर टू हिज प्लेमेट्स, क्योंकि क्लाउड जस्ट लाइक कि क्लाउड्स क्या है, वो अपनी जो बोट्स बना बना के भेजना चाहता है आसमान में, और चाहता है कि जो उसके जो फ्रेंड्स आप कह सकते हैं कि वो क्लाउड्स के फॉर्म में वो चाहता है कि उसकी नाव में सवारी करें, ठीक है। तो प्लेमेट से कंपेयर किया गया, प्लेमेट्स मतलब साथी जो होते हैं। कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन डियर स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर फोर्थ इज, three questions we have been discussed. Question fourth is, what does the poet do when it is night, यानी कि जब रात हो जाती है तो पोइट क्या करता है। In the night he wants to bury his face under his arms, यानी कि नाइट में वो ऐसे अपने हाथों के नीचे अपने फेस को रख के यानी छुपा के सोना चाहता है, और सपना देखना चाहता है दैट हिज पेपर बोट्स फ्लोट्स अंडर द मिडनाइट स्टार्स, की सपने में जो पेपर बोट्स हैं वो मिडनाइट स्टार्स के बीच में कहीं घूम रही हैं, वहाँ पे कहीं तैर रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, द पोइट क्रिएट्स विविड इमेज इन आवर माइंड्स थ्रू। विविड मीन्स होता है डिफरेंट इमेज, यानी कि जो पॉइंट है वो क्रिएट करता है डिफरेंट इमेजेस इन आवर माइंड्स, यानी कि वो डिफरेंट इमेजेस क्रिएट करता है हमारे माइंड्स में थ्रू हिज वर्ड्स, अपने वर्ड्स के जादू से, अपने वर्ड्स की हेल्प से। फॉर एग्जाम्पल, इन फर्स्ट स्टेंजा वी कैन सी, In the first stanza we can see a little boy floating paper boats in a stream, यानी कि सबसे स्टार्टिंग में बोला है एक छोटा सा बच्चा जो स्ट्रीम में क्या कर रहा है, अपनी नाव को चला रहा है, अपनी बोट को, पेपर बोट को चला रहा है। डिस्क्राइब इन योर ओन वर्ड्स एन इमेज यू लाइक फ्रॉम द पोम, यानी कि कोई भी एक इमेज जो आपको पसंद आई है पोम में से, आप उसको करेंगे। तो ये क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स यू हैव टू डू योर सेल्फ, आपको खुद करना है, दैट्स वाई आई मेंशन डू योर सेल्फ। जस्ट लाइक पहली जो ये इमेज है, ये जो पहली लाइन है कि द फर्स्ट स्टेंजा में
कि अ लिटिल बॉय फ्लोटिंग पेपर बोट्स इन अ स्ट्रीम, की स्ट्रीम में वो पेपर बोट्स को चला रहा है। इसी तरह से आप अपने वर्ड्स में इमेज, कोई भी एक इमेज जो इस पोम से आपके माइंड में क्रिएट हो रही है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 6 इज इफ यू वर इन प्लेस ऑफ पोइट, की अगर आप पोइट की जगह होते, what would you load in the paper boats and why? तो जस्ट लाइक पोइट ने शिवली फ्लावर्स रखे हैं जो कि उसके नेटिव को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो आप पोइट की जगह होते तो आप बोट्स में, पेपर बोट्स में क्या रखते और क्यों रखते? सो आई होप यू आर very you can say you are good enough to reply yourself. You can reply on the basis of yourself. So dear students, last two questions I have mentioned that you are to reply yourself. So these are the slides, my dear students, and this is the last slide that I have prepared. There are two questions, life skills, that have been in your book, in your chapter. In the last, in the yellow box, there are two life skills and values. So first question is, what things should we keep in our mind to stay safe while traveling to a new place? तो ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं जो हम कहीं ट्रैवलिंग करके किसी दूसरी जगह जाना है तो कौन कौन सी चीज़ें हमें अपने माइंड में रखनी है टू स्टे सेफ, कि हमारी जो जर्नी हो सेफ हो, हैप्पी हो। तो बाय कीपिंग ऑल दीज थिंग्स इन आवर माइंड, व्हाट थिंग्स शुड वी कीप इन आवर माइंड टू स्टे सेफ व्हाइल ट्रैवलिंग इन अ न्यू प्लेस? यानी कि किसी नए प्लेस पे आपको क्या करना है, ट्रैवलिंग करना है, तो कौन कौन सी चीज़ों का, कौन कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना है। Question number second is it preferable to visit a new place during the daytime or at night? क्या प्रिफरेबल, यानी क्या ये प्रिफरेबल हो, तो प्रिफर करना किसको आप इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, कि क्या रात में विजिट करना नई जगह पे या फिर दिन में विजिट करना सही है? तो आपके अकॉर्डिंग विच टाइम इज सुटेबल फॉर ट्रेवलिंग? इज इट शुड इट बी डे टाइम और नाइट टाइम, यानी कि कौन सा होना चाहिए, दिन का या रात का? वाई? और दिन का है तो क्यों आपको लगता है, वाई डू यू थिंक दैट द डे टाइम इज सुटेबल फॉर डूइंग जर्नी, और इफ यू थिंक दैट नाइट टाइम इज सुटेबल और प्रिफरेबल, देन वाई? सो इन बोथ द केसेस यू आर टू रिप्लाई, दोनों ही केसेस में आपको रिप्लाई देना है। सो दीज टू क्वेश्चंस आंसर्स you are to give on the basis of yourself, my dear students. I hope you all have got all these slides. So my dear students, if you like this video, please do share and subscribe my channel and share this video link with your friends also who are studying in the same grade. So for the next chapter, for the next video, till then you will be happy and fine. This is my wish, and watch this video again and again so that you can come to know the sense, gist or crux of the poem and enjoy the poem. Till then, I'll be meeting with you soon with the next video. Till then, be happy, safe, and goodbye, dear students.